अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? सबके खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अल रमज़ान कैटल फार्म 2025 कुर्बानी के जानवर आ चुके हैं माशाल्लाह। लाजमी बोलिएगा। ये चेक करें माशाल्लाह से इस दफ़ा ये पैसा भी आया है। और ये माशाल्लाह इसके गुलाबी गुलाबी चेक करें आप, गुलाबी चेक करें माशाल्लाह। बहुत प्यारे जानवर है इस दफ़ा। तो भाई चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को भी लाइक करें और भाई को सपोर्ट करें। बाकी लोकेशन जो है वो बिल्कुल इजी है। अल रमज़ान काटा है, उसके बिल्कुल सामने जो है ये भाई के जानवर है।